यह बिल्ली बाजार से एक तरबूज को खरीद लाती है और दादी को दे देती है। फिर दादी तरबूज को अपने खेत में लगा देती है। अब दादी और बिल्ली जब अगले दिन देखते तो खेत तरबूजों से भरा होता है। फिर दादी और बिल्ली दोनों खेत से तरबूजों को तोड़कर बाजार में बेचने ले जाते हैं। तभी कुछ हरामी बंदर तरबूज के खेत में घुस आते हैं और तरबूजों को खाने लगते हैं। फिर जब दादी और बिल्ली बाजार से तरबूज को बेचकर आते हैं तो बंदरों को देखकर दादी और बिल्ली को बहुत गुस्सा आ जाता है और दादी और बिल्ली दोनों मिलकर बंदरों को मार मार कर भगा देती है।